हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं शिमला मिर्च की सब्जी। इसे बनाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए बनाते हैं शिमला मिर्च की सब्जी। इसे बनाने के लिए हमने लिए 3 मीडियम साइज की शिमला मिर्च, 4 आलू, थोड़ा सा धनिया, 3 टमाटर, 2 प्याज, 1 अदरक का टुकड़ा, 6 से 7 कली लहसुन की, तेल, जीरा, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक, पिसा धनिया, चुटकी भर हींग और 1 चम्मच चंकी चाट मसाला। हमने आलू को छीलकर काट लिया है और शिमला मिर्च को भी आलू के साइज में ही काटा है। हमने प्याज को बारीक काट लिया है और टमाटर को थोड़े बड़े साइज में काटा है। हमने धनिया को भी काट लिया है और अदरक और लहसुन का पेस्ट बना लिया है। अब हम एक पैन गरम कर लेते हैं और पैन गरम होने पर उसमें हम 3 चम्मच तेल डालेंगे। ये हमने 3 चम्मच तेल डाल लिया है। तेल गरम होने पर उसमें हम 1 छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरे को चम्मच से हिलाएंगे। जीरा तड़कने पर हम उसमें लहसुन का पेस्ट डालेंगे। ये हमने लहसुन का पेस्ट डाल लिया है और इसे भी हिला लिया है। अब हम उसमें बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे और प्याज को भी चम्मच से हिला लेंगे। हमें प्याज को तब तक पकाना है जब तक ये हल्का भूरा नहीं हो जाए। ये हमारा प्याज हल्का भूरा हो चुका है। अब हम इसमें कटे हुए आलू डालेंगे और प्याज और आलू को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने मिक्स कर लिया है और अब हम इस पर ढक्कन लगा लेंगे ताकि आलू अच्छे से पक जाए। हमें आलू को 8 से 10 मिनट तक पकाना है। हम आलू को हिलाएंगे। ये हमारे आलू अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इसमें अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे भी आलू के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें 1/4 चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, 3/4 चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और 2 छोटे चम्मच पिसा धनिया डालेंगे। अब हम इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ये हमने इन्हें अच्छे से मिला लिया है। हमारे मसाले जल नहीं जाए इसके लिए हम इसमें कटे हुए टमाटर डालेंगे। ये हमने टमाटर डाल लिया है। इन्हें हम आलू और प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें 3/4 चम्मच नमक डालेंगे। आप टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। अब हम इसमें हींग डालेंगे और इन्हें भी अच्छे से हिला लेंगे। अब हम चम्मच को बाहर निकाल लेंगे और इस पर ढक्कन लगा लेंगे ताकि टमाटर अच्छे से पक जाए। हमें टमाटर को तब तक पकाना है जब तक ये पूरी तरह से मैश नहीं हो जाए। ये हम चम्मच से हिला लेते हैं। और जो टमाटर थोड़े से बड़े हो हम उन्हें चम्मच से मैश कर लेंगे। ये हमारे टमाटर अच्छे से मैश हो चुके हैं। अब हम उसमें कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे। ये हमने शिमला मिर्च को डाल लिया है। अब हम इन्हें आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने अच्छे से इन्हें मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें 1 चम्मच चंकी चाट मसाला डालेंगे। आप चाहे तो कोई दूसरा मसाला भी डाल सकते हैं।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम चम्मच को बाहर निकाल लेते हैं और इस पर ढक्कन लगा लेते हैं ताकि शिमला मिर्च पक जाए। हमें शिमला मिर्च को 3 से 4 मिनट तक की पकाना है, इन्हें पूरी तरह से नहीं पकाना है, क्योंकि अगर शिमला मिर्च थोड़ी सी क्रंची रहेगी तो ही बढ़िया टेस्ट आएगा। अब हम इसे हिला लेते हैं। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया मिला लेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमने अच्छे से मिक्स कर लिया इन्हें और इस पर एक बार और ढक्कन लगा लेंगे। अब हम इन्हें 2 मिनट तक पकाएंगे ताकि धनिया भी अच्छे से पक जाए। ये हमारी गर्मा गर्म शिमला मिर्च की सब्जी तैयार है और अब हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो आप इसे प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव हमसे ज़रूर शेयर करें।